आम समस्या है। खांसी की समस्या हमें आए दिन होती रहती है, पर कहने के लिए जितनी छोटी बीमारी है, खांसी उतना ही हमें परेशान भी करती है। जब भी मौसम में बदलाव होता है तो हमें खांसी की समस्या हो जाती है और हम बहुत ही अनकंफर्टेबल फील करने लगते हैं। और वहीं खांसी की वजह से हमें सर दर्द, जुकाम, बुखार, गले में दर्द ऐसी समस्याओं का भी सामना करना पड़ता है। और इस समस्या से निजात पाने के लिए लोग दवाइयों का सेवन करते हैं, जिनमें आयुर्वेदिक गुण पाए जाते हैं। मगर आप दवाइयों के साथ साथ हमारे द्वारा बताया जा रहा शहद और अनानास का ये उपाय करते हैं, तब भी आपको लाभ देखने को जरूर मिलेगा। ये उपाय आपकी खांसी से होने वाली परेशानी को कम करता है और साथ ही आपकी सेहत के अन्य फायदों भी देता है। चलिए आपको बता दें कैसे अपनाना है आपको यह उपाय। इसके लिए आपको चाहिए कटा हुआ अनानास, 1 चम्मच शहद, छोटी अदरक का टुकड़ा, 1 छोटा चम्मच नींबू का रस, थोड़ी सी लाल मिर्च और नमक स्वाद अनुसार। चलिए अब आपको सिरप बनाने की विधि बता देते हैं। इन सभी चीजों को मिक्सी में अच्छे से ग्राइंड कर लें। उसके बाद इस सिरप को छान लें और अगर सिरप गाढ़ा है तो इसमें थोड़ा सा पानी मिला दें और इसे एक बोतल में भर लें। फिर इसका सेवन करें, आपको बहुत जल्दी ही आराम मिलेगा। आपकी अधिक जानकारी के लिए हम आपको ये भी बता दें कि क्यों प्रभावकारी है खांसी में अनानास और शहद का सेवन। अनानास में ऐसे तत्व होते हैं जो आपके इम्यून सिस्टम को मजबूत करते हैं, जिससे आप खुद को हर तरह के वायरल इन्फेक्शन से बचाए रख सकते हैं। इसके अलावा अनानास में ब्रोमैन नामक तत्व पाया जाता है जो फेफड़ों में मौजूद म्यूकस को निकालता है। साथ ही अनानास में मौजूद विटामिन सी एक बेहतरीन एंटीऑक्सीडेंट की तरह काम करता है। इसी तरह शहद में भी एंटी फंगल, एंटीबैक्टीरियल और एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण पाया जाता है, जो कि खांसी में आपके बलगम को कम करने में मदद करता है और सांस लेने की नली को साफ करता है और साथ ही खांसी के अन्य लक्षणों को भी दूर रखता है। तो क्यों ना खांसी, जो कि एक आम समस्या है, उसके लिए आप घर में ही ये उपाय आजमाएं। क्यूरेन हेल्थ डेस्क से आरती की रिपोर्ट।